हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। माय सेल्फ एम के मिश्रा, टीजीटी इंग्लिश ऑफ जवाहर नवोदय विद्यालय, देवघर, झारखंड। एंड टुडे आई एम हियर विथ अ पोएम फ्रॉम क्लास 10th टेक्स्ट बुक, द बॉल पोएम। इट सीम्स दैट द बॉल पोएम इज ए सिंपल पोएम इफ यू से इन हिंदी दैट गेंद की कविता, एंड इट सीम्स दैट इट इज वेरी ऑर्डनरी। बट एक्चुअली दिस पोएम इज नॉट एन ऑर्डनरी पोएम, इट हैज ए ग्रेटर वैल्यू। एंड the poem is about losing something that you love most and learning to grow up without the ball, without the loveliest thing in your life. First of all, I would like to start the poem. As you know that this poem has no rhyme pattern, this poem has no specific stanza, and this is, you can say, the poet has got the freedom to write in a blank verse. And so I would like to read some lines of the poem first, and then I'm going to explain you what is the boy now who has lost his ball. What is he to do? I saw it go merrily bouncing down the street, and then merrily over there it is in water. Now you used to say, oh, there are other balls. An ultimate sacking grief fixes the boy as he stands rigid, trembling, staring down all his young days into the harbor where his ball went. See the line. Here the poet sees a little boy who has lost his ball. That ball is not an ordinary ball. That is the loveliest ball. To us, to we people, the loss of a ball is a minor consequences. Our reaction will be what? You know? Oh, there are other balls. हमें ऐसा लगता है कि बॉल का खोना एक छोटी सी बात है, और बॉल में वाला रखा क्या है? एक साधारण सा बॉल है, और बॉल अगर खो भी जाए तो इट हैज नो मीनिंग इन आवर लाइफ। बट इट इज नॉट शो इन दैट बॉयज लाइफ हु हैज लॉस्ट द बॉल वेरी फर्स्ट टाइम देयर। एक्चुअली यू सी द लाइन, the poet has seen, I saw it go. I refers to the poet. Poet ne dekha hai isko jaate hue, merrily bouncing down the street, and then merrily over there it is in water. Actually this ball is not the ordinary ball. This ball is linked with the memories of the child, the sweet memories of the child from the childhood days when he used to play this ball at the harbor. And so this ball has a special thing in his life. And when the ball is rolling down the street and going into the water, really the ball is not rolling down the street. The memory, the sweet memories of the child, the happiness of the child is rolling down the street and going to the water. And so the boy, when we say that, oh, there are other balls, because For we people, the ball has no value. But the boy, an ultimate sacking grief fixes the boy. That boy was trembling. The boy was trembling at the unbearable loss. He is completely grief stricken. He stands rigid. He stands fixed there. And trembling, staring down, gazing down towards that water where all his young days into the harbor. Harbor is a place, you know, bandargah in Hindi, जहां के समुद्री जहाजों को लगाया जाता है, and where his ball went. और वहीं उसका ball गलियों से bounce करते हुए जाकर पानी में गिर जाता है. ये पानी में गिरना कोई साधारण चीज नहीं है. आप कह सकते हो कि ये उस बच्चे का childhood है, उस बच्चे का happiness है. और ना केवल उस हार्बर के में पानी में उसके बॉल चले जाते, बल्कि उसकी स्वीट मेमोरी चली जाती है. और इसलिए ये खोना कोई साधारण खोना नहीं है. आगे बढ़ते हैं. जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, पॉइंट करते हैं कि आई वुड नॉट इंट्रूड ऑन हिम अ डाइम, अनदर बॉल इज वर्थलेस. नाउ ही सेंसेस हिज फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी इन ए वर्ल्ड ऑफ पोजिशन. People will take balls. Ball will be lost always.
Little boy, no one buys a ball back. Money is external. Very simple. The poet says here, the ball is not costly. Ball is valueless. It costs a dime. Dime means 10 cent. 10 paise aap American paise mein kar sakte ho. Which is valueless. Jiska koi value nahi hamare life mein. But the poet doesn't want to interfere in his affairs. The poet says, I would not interfere forcibly in his matter. Why? Because the boy is sensing the first responsibility here. This sensing of responsibility is not the ordinary thing. Sensing of responsibility is a transformation in his life. Because in his childhood days, he had some emotions, he had some feelings linked with that ball. But now, the child is sensing the responsibility. The child is sensing the sense of belonging in his life. हमारे जीवन में कई चीज होते हैं जिसका कोई महत्व तो नहीं होता. और यहां पॉइंट ने इसको समझाने की कोशिश की है दो शब्दों से. पहला मैं बता देता हूं आपको, द वर्ल्ड ऑफ पोजिशन. वर्ल्ड ऑफ पोजिशन मीन्स वर्ल्ड फुल ऑफ वर्ल्डली थिंग्स, द वर्ल्ड ऑफ द मटेरियल थिंग्स. इन द वर्ल्ड ऑफ द मटेरियल थिंग, यू नो, मनी इज ऑल इन ऑल. द पीपल ऑफ द मटेरियल वर्ल्ड थिंक दैट वी कैन परचेज एवरीथिंग by dint of the money, but it is not actually right. Just opposite the material world, there is a spiritual world where there is love, there is affection, sympathy, tolerance, kindness, emotions, feelings, and there are so many things. And here the poet says that we cannot compensate everything by means of money. Hum har cheezon ko paise se नहीं कंपनसेट कर सकता. आप एग्जांपल से समझने की कोशिश करिए कि मान लीजिए किसी आदमी के एक्सीडेंट में डेथ हो जाता है और उस आदमी को गवर्नमेंट 10 लाख का कंपनसेशन देती है. क्या आपको लगता है कि उस आदमी को 10 लाख कंपनसेट कर सकता है? नेवर नेवर नेवर. कभी ऐसा नहीं हो सकता. पैसा, मनी इज एक्सटर्नल, पैसा बाई थिंग है, पैसा बाहरी चीज है. मनी इज नॉट ऑल इन ऑल एंड मनी कैन नॉट बाय एवरीथिंग. सो in the materialistic world, in the world of position, you can say the money is all in all, but actually money is not all in all. And so here, money cannot compensate that the happiness of the child. Money cannot compensate the sweet memories of the child that is linked with the ball. And money has not such a power. People will say that there will be another ball. लोग तो यही कहेंगे कि हो जाएगा दूसरा बॉल. लेकिन नो वन बाइज दैट बॉल बैक. लेकिन कोई क्या उस बॉल को वापस कर सकता है? क्या उस मेमोरी को वापस कर सकता है? क्या उन अच्छे दिनों को वापस कर सकता है? जो अच्छे दिन, जो बचपन, जो चाइल्ड लाइक इनोशंस, क्योंकि अपने लाइफ में एक बचपन होना चाहिए. हमें इसे कभी भी खोना नहीं चाहिए, क्योंकि वो बचपन हमारे जीवन की वो मेमोरीज है जो हम हमेशा अपनी यादों में समेट कर रखना चाहते हैं. आप स्कूल लाइफ से कॉलेज लाइफ में जाते हैं तो आपको कॉलेज लाइफ में जाने का एक्साइटेशन होता है, लेकिन फिर आपको लगता है अपने स्कूल मेमोरीज को, कितना खूबसूरत दिन था वो जब मैं स्कूल में हुआ करता था, जब मैं खेला करता था, जब मुझे कोई कुछ कहता नहीं था. तो यहां भी वही है कि इन द वर्ल्ड ऑफ पोजिशन पीपल विल टेक बॉल्स एंड बॉल विल लॉस्ट ऑलवेज. लोग कहेंगे अरे बॉल आएगा फिर जाएगा, लेकिन बॉल केवल बॉल नहीं, उसके साथ उसकी मेमोरी है, उसके साथ उसका इनोसेंस है, उसके साथ उसका चाइल्डहुड है. और ये बॉल कोई साधारण चीज नहीं है. अब लास्ट स्टेंजा में आता हूं, जो सबसे महत्वपूर्ण स्टेंजा है कि जब द पॉइंट जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी को फील करता तो उसके अंदर एक ट्रांसफॉर्मेशन होता है. एक चाइल्डहुड मेमोरी से हटकर वह एक, जैसे मान लो कि एक बदलाव हो रहा है और वो अपने यूथ में आ रहा हो और वो कुछ समझने की कोशिश कर रहा हो, वो कुछ सीखने की कोशिश कर रहा हो. क्या सीखना चाहता? द बॉय इज ट्राइंग टू लर्न, द बॉय इज लर्निंग वेल बिहाइंड हिज डिस्पैरिट आइज द एपिस्टेमोलॉजी ऑफ लॉस, हाउ टू स्टैंड अप नोइंग व्हाट एवरी मैन मस्ट वन डे नो एंड मस्ट नो मैनी डेज हाउ टू स्टैंड अप. यू नो दैट बॉय इज लर्निंग वेल बिहाइंड इज होपलेस आइज, डिस्पैरिट मीन्स हॉपलेस, अपने हताश आंखों से वो सीख रहा है. बट द एपिस्टेमोलॉजी ऑफ लॉस,
द नेचर ऑफ लॉस, द नॉलेज ऑफ लॉस, कि लॉस का इंपॉर्टेंस क्या होता है, और दूसरा वो भी सीख रहे हैं हाउ टू स्टैंड अप. स्टैंड अप मतलब समझते हैं हाउ टू फेस द चैलेंजेस ऑफ लाइफ, हाउ टू फेस द ऑड मिजरीज ऑफ लाइफ. हिंदी में कह सकते हैं कि कैसे अपने जीवन में स्वावलंबी बनना है और कैसे जीवन में जो झंझावात आते हैं, जो ऑड्स आते हैं, जो एडवर्सिटीज आते हैं, जो विपत्तियां आती हैं, जो मिसफॉर्चून आते हैं, उससे हमें जूझना है. इस लॉस के बाद बॉयड उस बात को सीखने की कोशिश कर रहे हैं. मींस ही इज लर्निंग विथ ही बिहाइंड हिज हॉपलेस आइज द ग्रेट ट्रूथ ऑफ लाइफ, हाउ टू एक्सेप्ट द चैलेंजेज एंड स्टैंड अप अगेंस्ट द ऑड मिजरीज ऑफ लाइफ दैट एवरीवन हैज टू बी अ डे. हर आदमी को एक दिन इस पीड़ाओं को झेलना होता है और पॉइट को भी झेलना है. पॉइट इस बात को अच्छी तरह समझ रहे हैं कि अगर हम इन चीजों को सीख लेते हैं, बिकॉज एवरीवन मस्ट नो वन डे हाउ टू स्टैंड अप. हर आदमी को एक दिन ये सीखना है कि कैसे हमें जीना है, कैसे हमें स्वावलंबी बनना है, कैसे हमें अपने पैरों पर खड़ा होना है. पैरों पर खड़े होने का मतलब हाउ टू कोप विद द चैलेंजेस ऑफ लाइफ. वी ऑल शुड लर्न, हमें हम सीखना चाहिए सबको आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी नॉट द सिंपल थिंग इन द बॉयज लाइफ हु हैज लॉस्ट हिज बॉल. एक्चुअली फ्रॉम हिज चाइल्डहुड ही इज लर्निंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड इट इज द टर्निंग पॉइंट ऑफ हिज लाइफ एंड इट इज द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ हिज लाइफ. एंड सो द पॉइंट सेज सिंपली दैट आई एम नॉट गोइंग टू intrude, I am not going to interfere in his affairs. And so this is the most important thing. What is the boy learning here? The boy is learning the sense of responsibility. The boy is learning the nature of loss. The boy is learning how to stand up. Boy is learning how to accept the challenges of life and how to grow up with that loss. हम इस लॉस के साथ जीना कैसे सीखें? बिकॉज एवरीवन हैज टू लर्न दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी. हर व्यक्ति को इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को सीखना है. एंड सो पॉइट डजंट वांट टू इंटरफेयर इन हिज मैटर. एंड सो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, द सेंट्रल आइडिया ऑफ द पोएम. टू व्हाई डज द पॉइट नॉट वांट टू इंटरफेयर इन हिज अफेयर्स एंड व्हाट इज द बॉय लर्निंग हियर एंड व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ बॉल. The importance of ball is his childhood memories, and in his life there is a changes from childhood to the manhood, and he is learning the responsibility. But he cannot forget that sweet memories of the childhood. तो जाते जाते मैं यही कहना चाहूंगा कि आप अपने बचपन को खोने मत दीजिए. अपने जीवन में सेंस ऑफ बिलोंगिंग्स को सीखिए, अपने जीवन में उत्तरदायित्वों को सीखिए, अपने जीवन में चुनौतियों से लड़ना सीखिए, अपने जीवन में इन चुनौतियों के साथ जीना सीखिए. एक बड़ा मैसेज इस पोएम के द्वारा हमें दिया जाता है. हमें उम्मीद है कि आपको ये एक्सप्लेनेशन जो है अच्छा लगेगा, और अगर आप इसे पसंद करते हैं तो आप इस वीडियो को देखें, बार बार देखें, उस समय अपने बुक के पन्नों को उलटकर सामने रखें ताकि आप उस पोएम की पंक्तियों को देख सकें, और इसे लाइक करें, इसे सब्सक्राइब करें. थैंक यू वेरी मच. हैव अ गुड डे.